अस्सलाम वालेकुम। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं तो सर्दियों में ज़ाहिर है हमारा रहन सहन थोड़ा सा चेंज हो जाता है, हमारे कपड़े भी गर्म निकल आते हैं, ग़िज़ाएँ भी, फूड भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है, बीमारियां भी थोड़ी सी चेंज हो जाती हैं। और इसी तरह से सर्दियों के साथ कुछ मिथ्स भी हैं, और सर्दियों की ग़िज़ाओं के साथ मतलब कुछ मिथ्स हैं। और आपको पता है हमने तो मिथ्स के हम पीछे पड़े हुए हैं कि ये मिथ्स ख़त्म करनी है। तो एक बड़ा आज एक कॉमन सी बात है, एक डॉक्टर्स को तो बड़ी कॉमन इसको फेस करना पड़ता है कि सर्दियों में जैसे ही किसी मरीज़ को खांसी होती है वो हमें आके अपना चेकअप कराता है, हम मेडिसिन लिखते हैं, और जब लिख देते हैं तो उसका अगला सवाल होता है कि डॉक्टर साहब ये बताएं दूध पीना है कि नहीं पीना खांसी में, क्योंकि सुना है कि दूध से बलगम ज़्यादा बन जाता है और खांसी भी बढ़ जाती है। तो हम उसे जितना मर्जी समझाते रहें वो बस जिद होता है कि उससे बलगम और रेशा बनता है। तो मैंने सोचा कि इस पे थोड़ी सी बात कर लें कि क्या ऐसा है भी कि नहीं है। तो है क्या, असल इशू क्या है? तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि दूध में क्या क्या चीज़ें हैं, कंपोजिशन क्या है दूध की। दूध में 70 to 80% तो वाटर होता है। उसके बाद इसमें बहुत सारे आपके वाइटामिन्स हैं, फैट्स हैं, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, डिफरेंट मिनरल्स हैं, और जो हम सबको पता है कि कैल्शियम है, और जो हड्डियों को मजबूत करती है। साथ ही जो बात समझने की है हमारी आज की डिस्कशन में है कि इसमें फैट है, थोड़ी सी चर्बी है। तो उसकी अहमियत क्या है वो फिर हम आगे बात करते हैं। तो ये जो एक ख्याल पैदा हुआ कि ये इससे रेशा बनता है बच्चों में या बड़ों में, या दूध पीने से खांसी बढ़ जाती है, मेरे ख्याल से इसमें इसके पीछे दो जो है ना, इस मिथ के पीछे दो चीज़ें कार फरमा है। पहले नंबर पे जब आप दूध पीते हैं, जैसे मैंने पहले बात की थी, इसमें फैट भी होता है। तो जब आप दूध पी लेते हैं तो एक फैट, उसकी फैट की एक थोड़ी सी लेयर ना आपके मुंह के अंदर लग सी जाती है, गले में लग सी जाती है, और फिर जब आप थूक फेंकते हैं तो वो उसके साथ वो फैस फैस सा आता है। या अगर आपको खांसी उन दिनों में हो रही है तो आपको लगता है कि भाई मेरे बलगम का रंग चेंज हो गया और ये बलगम बना रही है, ऐसा नहीं होता। वो असल में फैट कंटेंट ऑफ दैट मिल्क है जो थोड़ा सा आपकी थूक के साथ आता है, और आपको लगता है कि तो भाई बलगम बन गया। तो मेरे ख्याल से पहली बात तो ये है जिससे ये लगता है कि जो आपका दूध की वजह से शायद खांसी बढ़ गई है, या बलगम जो है वो जो है ज़्यादा बनने लग गया है। और दूसरा ये है कि क्योंकि सर्दी होती है, आमतौर पे सर्दियों में वायरल इन्फेक्शंस गले की फैली होती हैं, और हम में से बहुत सारे लोग जो है उनको, हमारे यहाँ क्योंकि गर्मी का मौसम ज़्यादा चलता है तो हमें आदत होती है ठंडा दूध यूज़ करने की, तो हम वो ठंडा दूध पीते हैं, गले को लगता है, वायरल इन्फेक्शंस फैली होती हैं, तो ये कंसाइड कर जाते हैं, तो हमें लगता है कि ये जी दूध की वजह से खांसी बढ़ गई है। तो ये कतन ऐसा नहीं है। दूध का और खांसी का कोई ताल्लुक नहीं है। आराम से दूध पिएं, किसी को अगर खांसी है तो दूध पिएं, अपनी इम्यूनिटी को डिस्टर्ब ना करें, दूध ना छोड़ें। अच्छा, आप इससे बच कैसे सकते हैं? ये दो चीज़ें जो जो हो रही हैं, पहली बात तो ये है कि दूध जो है आप सर्दियों में ठंडा दूध इस्तेमाल ना करें, ना ही बच्चों को कराएं। थोड़ा सा गर्म करके पी लें ताकि वो आपको ठंडा सा ना लगे आपके गले में। दूसरा आप क्या कर सकते हैं कि जब आप दूध पी चुके हैं तो फिर आप अच्छी तरह से कुल्ली और गरारे वगैरह कर लें, ताकि वो जो अंदर लेयर सी बनी थी दूध की फैट की, तो वो जो है उसके साथ सारी की सारी आपके गरारे के साथ वो जो है रिमूव हो जाए। तो इस तरह से आपको प्रॉबेबली आप सेफ हो जाएंगे जो दूध के साथ बलगम वाला मामला चलता है। तो मेरा ख्याल है कि चीज़ काफ़ी क्लियर हो गई होगी। तो आप बताइए, आपका हमें कमेंट कीजिए, और ज़रूर बताइए कि आपका पहले क्या ख्याल था दूध और बलगम के बारे में, और आज की गुफ्तगू सुन के आपको क्या लगता है कि हम आपको कन्विंस कर पाए हैं कि नहीं। और आइंदा से क्या आप, अगर आपको सर्दियों में खांसी है तो क्या आप दूध पीना जारी रखेंगे या छोड़ देंगे? बहरहाल देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे शेयर ज़रूर कीजिए ताकि लोगों को ये इन्फॉर्मेशन मिले और फ़ायदा हो। और आपको चैनल सब्सक्राइब करने का तो हम हमेशा से कहते हैं, और जो आइकॉन है बेल का उसे भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।